नमस्कार आपण मानंकु बरखा महापात्र चैनल को बहुत बहुत स्वागत। दर्शक बंधु ऋतु बदलिला जेपरी शीत दिन खरा दिन आसलाणी एही समय रे बहुत रोग धीरे धीरे बढ़िया को लगी थाए। एही समय रे ठंडा काश कफ परी समस्या देखा जाए। जदिओ आपण को ठंडा काश कफ न हुए आपणकर निश्चित भाव में सुखिला काश होता है। जेहेतु एटा को आमे स्प्रिंग सीजन बोली कहूचे। एही सीजन ने कि एही ऋतु रे बहुत मात्रा रे धूली दूषर होता है, जो पाई कि आम नाकरे जदि धूली अधिका बाजे ताहले आमर काश छिंक एही प्रकार समस्या देखा जाए। सेतिपाई कि एही समय रे बहुत लोकंकर श्वास रोग नहले सेमानकर सुखिला काश होता है। दर्शक बंधु आज आम जानिबा कि सुखिला काश हबार कौन सबु मुख्य कारण अछि एवं ता पाई कौन सबु सर्वोत्तम घरोई उपचार अछि जहाकू जदि आपण करिवे गोटिए थर करिवे ताहले तार आपण प्रभाव निश्चित भाव में पाई थांती। ताहले आउ डेरी न करिके चलंतु जानि नबा कि सुखिला काश कौन पई होइता है। प्रथम रे होची जदि आपण को आस्थमा अछि। आजमा होची गोटे एमितिया रोग जो थरे आपणकर छाती रे किंबा आपणक फुसफुस रे जो नली गुड़िक थिबो से नली गुड़िक धीरे धीरे चिपी हो जाए, जो पाई कि आपण नाक बाटे ठीक भाव में निश्वास नहीं पारि न थांती। एवं ए स्प्रिंग सीजन ने जेहेतु आमर बहुत मात्रा रे धूली उड़ी थाए सेतिपाई कि आम नाकरे जेतेबेले धूली पशि जाए आमर बहुत जोरे काश होता है। सेतिपाई कि जदि आपण को आस्थमा अच्छी ताहाले टिके चेष्टा करंतु घर बाहर को न जीवा पई। जदि भी आपण जाउचंती ताहाले आपण मास्क लगेकी जांतु, हेले आपण को नाकरे जमा भी हेले धूली पशिब नाही। हेले आपणकर कौनसी प्रकार काश जमती सुखिला काश किंबा थंडारू हेकरी काश आपण को हबनी। द्वितीय होची जदि आपण को कौनसी प्रकार एलर्जी होची जे आपण जमती जानिले कि एटा स्प्रिंग सीजन आपणकर शीत ऋतु बदली कि एबे खरा को आसीबो एई मझी समयटा को स्प्रिंग सीजन बोली कह जाए। एई समय रे बहुत मात्रा रे फूल फुटी थाए, बहुत सारा नुआ नुआ गछ होता है। तो से आमर बहुत सारा नुआ नुआ छोट छोट बैक्टेरिया मध्य आमर एयर रे आसता। तो यही बैक्टेरिया माने जेतेबेले आम शरीर रे लागी जाती कि नाकरे पशि जाती आमको एलर्जी होता है। ताकू आम सीजनल एलर्जी बोली कही। तो ये सीजनल एलर्जी हेबा मध्य आपणकर सुखिला काश हेबार गोटे कारण होता है। यह सहित जदि आपणकर पेटरे जो एसिड अच्छी से एसिडटा आपणकर धीरे धीरे बढ़ी बढ़ी आपणकर काश को मध्य परिणत होता है। जेहेतु आपण जदि आपण एसिडिटी को ठीक भाव में नियंत्रित न करती ताहले सेटा सुखिला काश को परिणत होता है। यह सहित आपण को जदि कौनसी प्रकार वायरल संक्रमित रोग हबार संभावना रोची ताहले आपण दूरे रुहंतु एवं विभिन्न प्रकार वायरल संक्रमित रोगरू मुक्ति पातु। सेतिपाई कि आपणकर जदि वायरल इन्फेक्शन होइछि ताहले वायरल इन्फेक्शन नु मध्य आपणकर सुखिला काश होता है। नहले जदि आपण कौनसी प्रकार औषध जमती ठंडा काश कफ जर पई कि आपण औषध खाइथिबे एवं औषधर प्रभाव आपण को से दिन तो जना पड़ी न थाए, तार किछि मास कि दिन पर जना पड़ता है। मेडिसिन साइड इफेक्ट मध्य आपण को सुखिला काश हबार एक कारण होता है। यह सहित आपण जदि पेट गरम अच्छी आपण पानी ठीक भाव में न पिउचंती ताहले सेटा मध्य आपणकर सुखिला काश हबार आ गोटे कारण होता है। यह सहित जेहेतु आम चारिपटे आम एनवायरमेंट रे बहुत मात्रा रे पॉल्यूशन अच्छी डस्ट अच्छी। यह सहित जो मैंने सिगरेट टाणुचंती से माने जदि आम आखपाखरे रहिबे ताहले सेही सब धुआं जेतेबेले आम नाक को जीव आमर काश होता है। नेक्स्ट एवं शेष आउ सेटा बहुत इम्पोर्टेंट होची जदि आपणकर सुखिला काश किंबा थंडारू काश होची आउ ए काशटा आपण 2 ରୁ 6 मास पर्यंत लगातार होची एवं छाड़ू नाही। तापरे आपण कासला बेले काशरे रक्त पड़ुची, छाती रे जंत्रणा होची, आपण छाती बहुत जोरे बिंधा होची,
ता सहित आपण ठीक भाव में निश्वास प्रश्वास नहीं पारुनाहांती ताहले दर्शक बंधु यही सबू लक्षण को जमा भी हेले अणदेखा करंतु नहीं। यह आपणकर फुसफुस रे कैंसर हबार लक्षण होता है। सेथिपाई कि काश जेते साधारण हेले मध्य सेटा आपण प्रथम चिकित्सा करैनबा दरकार। सेथिपाई कि आपण को जदि पेट गरम रो काश होउची किंबा आपण को जदि सुखिला काश होउची ताकू मध्य आपण अणदेखा करंतु नहीं। यह आपणकर परे केबे ना केबे मारात्मक रोग को परिणत हेबार संभावना रोचे। सेथिपाई कि स्वास्थ्यर जत्न नबा अत्यंत आवश्यक होता है। दर्शक बंधु एबे आपण जानिनेले कि सुखिला काश हबार कौन सब कारण होता है। एबे हमें जानिनबा कि सुखिला काश को भल करबा पई आम पाखरे कौन सबू सर्वोत्तम घरोई उपचार अच्छी। यह को जदि आपण गोटिए थर व्यवहार करंती ताहले आपणकर निश्चित भाव में सुखिला काश दूर हब। तो चलतु जानिनबा आउ डेरी न करिकी कि कौन सब यही सब उपाय। प्रथम रे आपण को दरकार होते गोटे ग्लास उषुम क्षीर एवं गोटे बड़ चामच महू। राति शोइबा पूर्वरु आपण गोटे ग्लास उषुम क्षीर रे गोटे बड़ चामच महू मिसाई प्रतिदिन शुअंतु। महूर जो विभिन्न प्रकार पोषक तत्व अच्छी सेटा आपण जो तंटी रे जो नली अच्छी से नली को से सफा करिवो ताकू से स्मूथ करिवो ताकि आपण निश्वास प्रश्वास ठीक भाव में नहीं पारिबे। सेथिपाई कि उषुम क्षीर रे आपण निश्चित भाव में महू मिसाई राति रे पियंतु। देखिबे सखाळु आपणकर सुखिला काश दूर हब। किंतु जदि आपण क्षीर पिया को भल ना पांदी ताहले अन्य एक उपाय मध्य अछि। तापाई कि टिके बड़ प्रोसेस रहबो। एही प्रोसेस को जदि आपण ठीक भाव में करिवे एवं एही घरोई उपचारटा अप्लाई करिवे ताहले देखिबे आपणकर निश्चित भाव में गोटे दिन भितर आपणकर सुखिला काश दूर होई जिवो। सेथिपाई कि आपण को कोन दरकार आपण प्रथमे गोटे छोट गिनारे आधा कप पानी नै जिवे। तापरे सेतिरे आपण गोटे छोट चमच हळदीर गुंड गोटे छोट चमच गोलमरीच गुंड एवं गोटे बड़ चामच आपण महू मिसाइबे। तापरे पानी टिकु भल भाव में फुटिया को देबे। पानी टी फुटिके जेतेबेले अधा हो जिवो ताकू आपण छाणीकिना सकाळे संध्या बेले एवं दी परे खाद्य खाइबा आगुरु एवं खाद्य खाइबा परे जदि आपण पीबे ताहले देखिबे गोटिए दिन रे ही आपणकर सुखिला काश हबा बंद हो जिवो। जेहेतु हळदी गोलमरीच एवं महूरे बहुत मात्रा रे एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी एवं क्लींजिंग प्रॉपर्टी रही जोटा आमर श्वास नली को सफा करिबारे से बाटरे आमर एयर फ्लो करिबारे सहाय्य करिताए। सेथिपाई कि आपण एही घरोई उपचार थरे निश्चित भाव में करंतु ताहले आपण निश्चित भाव में देखिबे किपरि आपणकर सुखिला काश दूर होई जिवो। किंतु जदि आपण एते बड़ा प्रोसेस न करिया को चाहउचंती ताहले सिंपल उपाय होची आपण दिन जाक भितर 3 रु 4 थर अदा चाह पियंतु। अदा चाह पीवा पई हेले आपण 1 इंच अदा को गोल आकार रे काटी देबे। तापरे गोटे कप पानी रे आपण से अदा तक पकाई कि ताकू आपण फुटिबा को देबे पूरा कम आंच रे। जेतेबेले पानी टी फुटिकी अधा टू टिके कम होई जिवो से ही आपण अदा पानी को गोटे कप रे छाणी देबे। सेतिरे आपण जदि चाहिबे ताहले अधा छोट चामच टू कम गुड़ नले महू मिसाई कि जदि पीबे दिन जाक भितर 3-4 थर ताहले मध्य आपणकर श्वास नली सफा हबो। आपणकर निश्वास प्रश्वास नबारे बहुत साहाय्य हबो। एहा सहित आपणकर सुखिला काश दूर हो जाए। किंतु जदि आपण चाहुनादी अदा चा पीवा पई किबा छोट पिला को अदा चा दबा पई ताहले आउ गोटे सिरप अछि जहा को आपण करि परिबे। सेटा को मध्य जदि आपण करूचंदी किबा छोट पिलांकर तांकर जदि सुखिला काश होची ताकू आपण दूर करिया को चाहुचंदी ताहले एही सिरप को निश्चित बनांतु। तापाई आपण को दरकार होते 2टा बड़ चामच लेंबुर रस एवं गोटे बड़ चामच महू। एही सामग्री को आपण अल्प आंचरे ताकू गरम होबा को देबे। देखिबे जेतेबेले आपणकर 2टाक सामग्री जोटा आपण मिसई कि गोटे मिश्रण तैयारी करथिबे एही मिश्रणटा हल्का उषुम होई गलानी आपण ताकू गैस रु काढ़ी के बाहर को नहीं आसबे। सही उषुम थिला बेले एही सिरप को जदि आपण दिन जाक भितर 1 रु 2टा बड़ चामच खाइबे
ताहले देखिए आपणकर गोटे थर ही आपणकर जो सुखिला काश होउथवा आपणकर तंटी धरी थिबो आपण जदि ठीक भाव में कथा कहि पार नथिबे निश्वास नहीं पार नथिबे ताहले एही सब समस्या दूर होई जिवो। ताहले आउ गोटे सबुठु सरल घरोई उपचार पाई कि आपन को दरकार होइते अदार रस एवं महू। प्रथमे आपण 1 इंच अदा को भल भाव में काटिकी ताकू छेचिकी ता देहरु रस बाहर कर देबे। सेही रसरु आपण 2टा बड़ चामच नेबे। 2टा बड़ चामच अदा रसरे आपण 1 बड़ चामच महू मिसाइबे। एई 2टा सामग्री को जेतले मिसई देबे ताकू आपण खाली पेटरे सकाळे दीपर भोजन करबा पूर्वरु थरे राति भोजन करबा पूर्वरु थरे जदि आपण करिवे देखिबे आपणकर जो सुखिला काश होउची पेट गरम होउची तंटी रे जंत्रणा होउची आपण ठीक भाव में कथा कहि पारनांती निश्वास प्रश्वास नबारे समस्या देखा जाउची एही सब समस्या गोटे चुटकी रे दूर होई जिवो। आजिर वीडियो को शेष पर्यंत देखिया पे अनेक अनेक धन्यवाद। आपण सहित पुणी देखा हबो अन्य एक नुआ वीडियो रे। सेते पर्यंत मते विदाय दियंतु। रोहुची नमस्कार।